गाइस फैमिली, आपको दिखाते हैं कुछ हाउस कंस्ट्रक्शन। वो देखिए हम करते हैं यहाँ से शुरू। और ये आज देखिए हमारे पड़ चुके हैं कॉलम, बीम वाले कॉलम, मतलब पाइप अंदर वाले। और ये सब टेक वेक लगाने की तैयारी चल रही है क्योंकि इसमें लेंटर पड़ेगा। और देखिए आपको कुछ अंदर का सीन दिखाते हैं। अंदर की यह है खिड़की और इसमें भी पूरा लेंटर पड़ेगा। यहाँ पे ये 8 फुट समथिंग ऊंचा है। तो कुछ इस प्रकार से काम कार्य चल रहा है। आगे भी आप लोग को दिखाते रहूँगा। धन्यवाद, टेक केयर, शुभ दिन।